एक शांत गांव में एक बड़ा तोता रहता था। एक दिन गांव वाले बोले, कितना अच्छा होता अगर हमारे पास एक मजबूत थार होती। बड़ा तोता मुस्कुराया और पंख फैलाकर दूर ऊंचे पहाड़ों की तरफ उड़ गया, जहां चारों तरफ सफेद बर्फ थी। उसने अपनी बड़ी चोंच और पंखों से बर्फ इकट्ठी की, उसे बादलों जैसी चमकदार बनाया और गांव लौट आया। गांव की चौपाल में उसने धीरे धीरे बर्फ को आकार दिया। छत